इंजन मिसफायर हो रहा है, कैसा चेक करेगा? इंजन का अंदर जाएगा, गाड़ी मिसिंग कर रहा है। वीडियो पसंद आए तो शेयर कमेंट सब्सक्राइब करो भाई। देखो रजिस्टर में जाएगा, इंजन आउटपुट, इसमें जाके फॉल्ट काउंटर में जाके इधर दिखाएगा। अगर मिसिंग है तो देखो 4 नंबर 7 नंबर मिसिंग दिखा रहा है। ओके, कॉल चेंज करो, सही हो। 6 नंबर भी मिसिंग दिखा रहा है। प्लग चेक करना पड़ेगा पहला, स्पार्क प्लग चेक करके सब्सक्राइब करो। ओके।